एक शांत सड़क पर एक छोटा सा धूसर रंग का बिल्ली मिलो हर दिन इंतजार करता था। एक बंद दुकान के सामने कभी यही दरवाजा उसके लिए खुलता था, गरम हाथ, भोजन और प्यार। लेकिन एक दिन वह दरवाजा फिर कभी नहीं खुला। बारिश गिरती रही, लोग आते जाते रहे, दिन रात में बदलते गए। मिलो कोई आवारा नहीं था। वह इंतजार कर रहा था उन कदमों का जो कभी लौट कर नहीं आए। एक ठंडी शाम मिलो आखिरी बार उसी दरवाजे के पास सिमट कर बैठ गया। आंखों में उम्मीद थी, दिल में यादें। दुकान बंद ही रही और मिलो का दिल भी। एक शांत सड़क पर एक छोटा सा धूसर रंग का बिल्ली मिलो हर दिन इंतजार करता था। एक बंद दुकान के सामने कभी यही दरवाजा उसके लिए खुलता था, गरम हाथ, भोजन और प्यार। लेकिन एक दिन वह दरवाजा फिर कभी नहीं खुला। बारिश गिरती रही, लोग आते जाते रहे, दिन रात में बदलते गए। मिलो कोई आवारा नहीं था। वह इंतजार कर रहा था उन कदमों का जो कभी लौट कर नहीं आए। एक ठंडी शाम मिलो आखिरी बार उसी दरवाजे के पास सिमट कर बैठ गया। आंखों में उम्मीद थी, दिल में यादें। दुकान बंद ही रही और मिलो का दिल भी। एक शांत सड़क पर एक छोटा सा धूसर रंग का बिल्ली मिलो हर दिन इंतजार करता था। एक बंद दुकान के सामने कभी यही दरवाजा उसके लिए खुलता था, गरम हाथ, भोजन और प्यार। लेकिन एक दिन वह दरवाजा फिर कभी नहीं खुला। बारिश गिरती रही, लोग आते जाते रहे, दिन रात में बदलते गए। मिलो कोई आवारा नहीं था। वह इंतजार कर रहा था उन कदमों का जो कभी लौट कर नहीं आए। एक ठंडी शाम मिलो आखिरी बार उसी दरवाजे के पास सिमट कर बैठ गया। आंखों में उम्मीद थी, दिल में यादें। दुकान बंद ही रही और मिलो का दिल भी।